हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं ये चावल से बनी हुई मिठाई। ये खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती है। ताकि आप देख सकते हो ये अंदर से कितनी जूसी बनी हुई है। इसको देखकर ही मुंह में पानी आ जाए, इसका स्वाद ऐसा होता है। मिठाई जो हमारे घर में अवेलेबल चीज़ें होती हैं उसी से बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ज़्यादा चीज़ों की इसमें आवश्यकता नहीं होती है। फ्रेंड चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स उसकी पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। चलिए इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने 15 से 20 बादाम लिए हुए हैं। 2 टेबल स्पून मैंने यहाँ पे गरी लिया हुआ है, ये ग्रेटेड गरी है। यहाँ पे मैंने 2 टेबल स्पून किशमिश लिया हुआ है। 2 टेबल स्पून काजू है कि मैं इलायची पाउडर डाल दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने 2 टेबल स्पून पिसी हुई चीनी लिया हुआ है कि मैं यहाँ पे फूड कलर डाल रही हूँ। इसे डालने से बहुत अच्छा कलर आता है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। आप देख सकते हो मैंने ड्राई फ्रूट कलर डाला था, इस वजह से बहुत अच्छा कलर नहीं आया है। अब मैं 1 टीस्पून में फूड कलर घोल के डाल दे रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से ये मिक्स होकर तैयार हो गया है, कितना प्यारा सा कलर आ गया है इस पर। अब चलिए एक साइड में रख लेते हैं। अब बाहर की कोटिंग के लिए हम बना लेते हैं। अब इसके आउटर लेयर बनाने के लिए हम एक पैन में 2 कप दूध ले लेंगे। दूध को अच्छे से हम बॉईल करेंगे। आप देख सकते हो दूध हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा चीनी ऐड कर दे रही हूँ। आप अपनी मिठाई में जितना आपको मीठा रखना है उसके अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा चीनी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए अच्छे से बॉयल आ गया है इसमें। अब मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल दे रही हूँ अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए। 1 टीस्पून मैं यहाँ पे घी डाल रही हूँ ताकि इसकी आउटर लेयर बहुत शाइनर बने। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो ये अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा करके 1 कप यहाँ पे मैं चावल का आटा ऐड कर दे रही हूँ। इसे चलाते हुए ऐड करें ताकि इसमें लम्स ना पड़े। इसे बहुत जल्दी से करना है, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। आँच को मैंने मीडियम कर दिया है। अब इसे मिक्स करते हुए हम मिक्स करेंगे अच्छे से। आप अभी थोड़ी देर में ही देखोगे ये ड्राई हो जाएगा, अच्छे से दूध अब्सॉर्ब कर लेगा चावल का आटा। ये देखिए फ्रेंड्स ये अच्छे से ड्राई होने लगा है। फ्रेंड जब ये पक जाएगा अच्छे से तो पैन अपने आप ही छोड़ने लगता है। इसे मैं 3 से 4 मिनट तक पकाऊंगी ताकि अच्छे से हमारा चावल का आटा दूध के साथ पक जाए। इसे लगातार चलाते हुए पकाना है, छोड़ना नहीं आपको, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया है। बस मुझे और नहीं पकाना है, ये पक गया है। आप देख सकते हो इसमें कोई लम्स नहीं है, ये अच्छे से पक गया है। अब एक प्लेट में हम इसे निकाल लेंगे। आप देख सकते हो मैंने एक प्लेट में इसे निकाल लिया है। अब ऊपर से नीचे की ओर पलटते हुए हम इसे ठंडा कर लेंगे। हमें इसे पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, इतना ठंडा हो जाए कि हम इसे हाथ से छू सकें। देख सकते हो ये अच्छे से ठंडा हो गया। अब हाथ पे थोड़ा सा घी लगाएंगे। अब इसे अच्छे से मल लेंगे। एक सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने एक सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लिया है। अब हमारा आटा भी ठंडा हो गया है। अब देखिए चलिए अपनी फिलिंग की जो हमने बनाई थी उसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं ताकि हमें इसे भरने में कोई परेशानी ना हो। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, ये खाने में बहुत टेस्टी होती है। आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। एक एक करके हम सारी बॉल अपनी बनाकर ऐसे ही तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हो मैंने सारी बॉल्स यहाँ बनाकर तैयार कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स सारी बॉल्स हमारी बनकर तैयार हो गई हैं। अब चलिए इसको अंदर भर लेते हैं। ये मैं चावल के आटे के बैटर का एक
पेड़ा लूँगी। इसे आप अपनी मनचाही शेप में बना सकते हैं, छोटा या बड़ा आपकी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है आपको जितना बड़ा बनाना हो। इसे अच्छे से फिल कर देंगे, फिर इसे हम रोल कर लेंगे। रोल करके चिकना कर लेंगे एकदम। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना चिकना हो गया है। अब इसे एक प्लेट में रख देंगे। इसी तरह से मैं आपको दूसरा भी बनाकर दिखाती हूँ। इसे अच्छे से फिल कर देंगे। फ्रेंड्स, ये देखने में जितनी अच्छी लगती है खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो ज़रूर आप इसे एक बार ट्राई करें। ये बहुत अच्छी लगेगी और बहुत ज़्यादा सामान की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। घर पे जो हमारी चीज़ें नॉर्मली होती हैं उसी से ये बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। प्रोसेस पे चलते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी आधा कप डाल दिया है। पानी जो हमारा अच्छे से बॉयल हो जाएगा, फिर हम इसमें छन्नी वाली थाली रख देंगे और इसे हम लगभग 8 से 10 मिनट स्टीम कर लेंगे। स्टीम करने से ताकि ये और अच्छे से पक जाए, तो ये हमारी मिठाई हफ्तों तक ख़राब नहीं होती है, आराम से चल जाती है। इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। आप चाहो तो ऐसे ही खा सकते हो, बट स्टीम करो अच्छा लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, 8 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसे दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसे एक प्लेट पे हम निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब चलिए इसके ऊपर आप चाहो तो ऐसे ही सर्व कर सकते हो, पर मैं इसे और सुंदर बनाऊंगी। इसके ऊपर मैं यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट से कोटिंग कर दूंगी ताकि ये बहुत अच्छी दिखे। ये देखिए एक एक करके हम ऐसे तैयार कर लेंगे अपनी पूरी मिठाई। फ्रेंड्स, लग रही है ना एकदम डिलीशियस, खाने में भी सुपर टेस्टी और फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है मेहनत के साथ में। ये देखिए कितनी बढ़िया से सारी मैंने तैयार कर ली है और देखने में कितनी सुपर टेस्टी दिख सकते हो। ये बनकर तैयार हो गई, अंदर से एकदम जूसी, बाहर से एकदम सॉफ्ट और खाने में इसका टेस्ट बहुत ऑसम होता है। इस जूसी मिठाई को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अपने फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें।